Hello everyone, welcome to my class. Students, today we will study the first chapter, similarity of mathematics part 2, that is geometry. Now in this chapter we have to cover ratios of areas of two triangles, the theorem BPT, that is basic proportionality theorem, converse of basic proportionality theorem. Then we will study areas of similar triangles, angle bisector theorem, and ratio of intercepts made by three parallel lines. But today in this video, we will concentrate on ratios of areas of two triangles, which is very important. Now, before proceeding, first let me clear the difference between the congruent triangles and the similar triangles. Now, what is the difference between congruent triangles and similar triangles, students? Congruent triangles mein corresponding sides congruent hoti hai. Jaise abhi humne kaha, segment AB congruent to segment PQ. Dono ka measurement same hai. Segment BC congruent to segment QR. Both are 5-5 and segment AC congruent to segment PR, both are 4-4. Means measurement exact same hota hai because both are congruent, corresponding sides. Even angles bhi same hote hai. Angle A congruent to angle P, angle B congruent to angle Q, and angle C congruent to angle R. Okay, so therefore triangle ABC is congruent to triangle PQR. Means jab triangle congruent hote hai to unki sides bhi congruent hoti hai aur angles bhi, corresponding angles bhi congruent hote hai. Now what is the difference between congruent and similar? Similar may bhi angles congruent. Similar may bhi angles congruent hote hai. Q, angle C congruent to angle R. But the only major difference is here the sides are congruent, but here the sides are proportional. Means unka ratio same hota hai. Jaise abhi maine kaha corresponding sides AB or PQ. So AB upon PQ ka ratio hai 4 upon 2, that is 2 upon 1. Phir agar hum dekhenge BC upon QR is 5 upon 2.5 is 2 upon 1 and AC upon PR is 6 upon 3, that is 2 upon 1. Iska matlab kya hai? Ki tino side proportional hai. AB upon PQ is equal to BC upon QR is equal to AC upon PR. So see the difference in the side. Yahan pe sides sub congruent hai aur yahan pe proportional hai. You must use the word proportional for similar triangles. Fir aap likh sakte ho triangle ABC is similar, see the symbol, to triangle PQR. So now you must have understood the difference between congruent triangles and similar triangles. Triangles similar kab hote hai? Jab sides proportional hoti hai ya phir angles congruent. Angles to dono mein congruent hai. Difference kya hai? Isme sides congruent hoti hai, lekin isme sides congruent nahi hoti hai. Isme proportional hoti hai. Okay? Now let us move to the next part and the main part of this practice set 1.5, that is ratio of areas of triangles. बेटा पहले तो हम area of triangle का जो simple formula है वो देखेंगे. Area of triangle ABC is equal to half into base into height. अब यहाँ पर ये base है और height हमेशा परपेंडिकुलर होती है, याद रखना. अब जैसे अगर मैंने ट्राइंगल ड्रॉ किया और ये ऐसा है तो दिस इज नॉट हाइट,
This is not height. Height should be perpendicular. Okay? So, area of triangle ABC according to the figure is half into BC into AN. ये तो जनरल फॉर्मूला है. अब आपके क्वेश्चन में आएगा रेशियो, और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये. ये मोस्टली क्वेश्चन पूछा ही जाता है, रेशियो ऑफ एरियाज ऑफ ट्राइंगल. अब टीचर जो पढ़ा रहे हैं आपको वो ध्यान से सुनो. जब भी ये क्वेश्चन आएगा रेशियो ऑफ एरियाज ऑफ ट्राइंगल्स, अगेन आई एम टेलिंग यू, जब भी ये क्वेश्चन आएगा आपके दिमाग में दो पॉसिबिलिटी आनी चाहिए. दो चीज का ख्याल रखो. कौन सी दो चीज का, मैं आपको बताती हूं. ये है, एक है ट्राइंगल्स आर नॉट सिमिलर, और एक है ट्राइंगल्स आर सिमिलर. तो जैसे ही आपको ये क्वेश्चन आएगा इमीडिएटली क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है कि ट्राइंगल्स सिमिलर है या नहीं, दिया हुआ है या नहीं. अगर वो नहीं है तो आपका फॉर्मूला डिफरेंट होगा, और अगर वो सिमिलर है तो आपका फॉर्मूला डिफरेंट होगा. अब फॉर्मूला क्या है, अगेन आई एम टेलिंग यू, मेनी स्टूडेंट्स आर मेकिंग मिस्टेक. वो ये नहीं देखते हैं कि ट्राइंगल सिमिलर है या नहीं. आपको ये जरूर देखना है कि ट्राइंगल सिमिलर है या नहीं, बिकॉज नाउ यू विल कम टू नो व्हाट इज द मेजर डिफरेंस. सी हियर, अभी हम दो ट्राइंगल लेंगे. एरिया ऑफ ट्राइंगल ए, रेशियो मीन्स न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर. सो फ्रैक्शन टाइप में आपको लिखना है, ये दो ट्राइंगल है और इसका ये रेशियो है. तो जब भी ट्राइंगल सिमिलर नहीं है तो आपका फॉर्मूला आएगा बी वन इंटू एच वन अपॉन बी टू इंटू एच टू. ये फॉर्मूला है व्हेन द ट्राइंगल्स आर नॉट सिमिलर, और क्वेश्चन है रेशियो ऑफ एरियाज ऑफ ट्राइंगल्स. और अगर ट्राइंगल सिमिलर है तो ये आपको ये वाली एक्सरसाइज में, आगे की 1.2, 1.3 एक्सरसाइज में आपको ये फॉर्मूला आएगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी सी अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल पी क्यू आर इज इक्वल टू स्क्वायर ऑफ द करस्पॉन्डिंग साइज, रेशियो ऑफ स्क्वायर ऑफ करस्पॉन्डिंग साइज, यानी ये जो करस्पॉन्डिंग साइड है उसकी स्क्वायर. अब बी सी, अब बी सी स्क्वायर अपॉन क्यू आर स्क्वायर, या फिर ए सी स्क्वायर अपॉन पी आर स्क्वायर. नाउ सी द डिफरेंस, डिफरेंस देखो. क्वेश्चन तो सेम है लेकिन आपने क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है कि ट्राइंगल सिमिलर है या नहीं है. अगर नहीं है तो ये फॉर्मूला, और अगर है तो ये फॉर्मूला. ओके, दिस यू कीप इट इन माइंड. आपको पूरा चैप्टर, जितने भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन है सब इजी जाएंगे. अब आपको इस पे कॉन्सेंट्रेट करना है. इसकी भी दो पॉसिबिलिटी है, वो दो पॉसिबिलिटी है बेस, बेस कॉमन होता है, या फिर हाइट सेम होती है या इक्वल होती है. दोनों, ये दो पॉसिबिलिटी है. तो आपको फाइंड आउट करना है, अगर आपने ये फॉर्मूला यूज कर रहे हैं तो कहीं बेस या हाइट तो नहीं ना कॉमन है. ओके, अब बेस कॉमन कैसा है दैट आई विल शो यू. नाउ सी हियर, नाउ सी इन दिस फिगर, टू ट्राइंगल्स आर देयर, ट्राइंगल पी क्यू आर एंड ट्राइंगल एस आर क्यू. So, अगर हम रेशियो लिखेंगे एरिया ऑफ ट्राइंगल पी क्यू आर अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल एस आर क्यू, तो फॉर्मूला है बी वन इंटू एच वन अपॉन बी टू इंटू एच टू. बट बी वन जो है, ये जो बेस है, ये जो हाइट है, उसके नीचे वाला बेस होता है, तो दोनों में बेस कॉमन है,
इसका मतलब बेस इज कॉमन, लिखोगे आप इधर बेस इज कॉमन, तो आपका फॉर्मूला आएगा एरिया ऑफ ट्राइंगल पी क्यू आर अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल एस आर क्यू इज इक्वल टू एच वन अपॉन एच टू, और इस केस में एच हाइट क्या है, जो परपेंडिकुलर लाइन है, दैट इज पी क्यू अपॉन एस आर, ये है आंसर. सो दिस इज द वे व्हेन बेस इज कॉमन यू हैव टू राइट दैट रेशियो ऑफ एरियाज ऑफ द टू ट्राइंगल्स इज इक्वल टू रेशियो ऑफ देयर करस्पॉन्डिंग हाइट. आप यहां पे रीजन लिखोगे बेस इज कॉमन. अब सेकेंड कंडीशन है हाइट इज सेम. अब हाइट भी दो केस में सेम होती है. वो दो केस कौन से है मैं आपको बताती हूं. सी व्हेन ट्राइंगल्स आर हैविंग कॉमन वर्टेक्स, और सेकेंड कंडीशन है व्हेन ट्राइंगल्स टू ट्राइंगल्स lie between parallel lines. अब कैसे होगा, देखो कॉमन वर्टेक्स कैसे होता है हम आपको बताते हैं. ये ट्राइंगल है एबीसी, ये हमने मैंने कहा ये परपेंडिकुलर नहीं है तो ये हाइट नहीं है बच्चा. तो अब देखो यहां पर अगर मैंने कहा एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीएम अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल एएमसी, इन दोनों ट्राइंगल का वर्टेक्स सेम है. तो जब वर्टेक्स सेम होता है कॉमन वर्टेक्स, देखो मैंने लिखा है ना यहां पे कॉमन वर्टेक्स, वर्टेक्स सेम होता है तो हाइट सेम हो जाती है. तो फॉर्मूला आएगा बी वन अपॉन बी टू, और बी वन क्या है ए बी एम में बी इज दिस बेस इज दिस बी एम, और ए एम सी में बेस इज दिस एम सी. ओके अच्छा अब यहां पे देखो व्हेन टू ट्राइंगल्स लाई बिटवीन पैरेलल लाइंस, अब वो कैसा होता है देखो, जैसे ये पैरेलल लाइन है और ये दो ट्राइंगल है, पी क्यू आर एस क्यू टी, पी क्यू आर एस क्यू टी, इन दोनों ये दोनों ट्राइंगल दो पैरेलल लाइन के बीच में है. तो व्हेनेवर टू ट्राइंगल्स लाय बिटवीन, जैसे अभी पैरेलल लाइन है, पैरेलल लाइन की हाइट कभी चेंज नहीं होती है. ट्रैक्स देखो रेलवे ट्रैक्स के भी जो दो रॉड्स है वो ट्रैक्स, वो दोनों पैरेलल होते हैं. तो ऐसा थोड़ी है कि कहीं पर छोटा हो जाता है कहीं बड़ा हो जाता है, नहीं, उसका जो डिस्टेंस होता है वो सेम होता है. तो इसीलिए दोनों ट्राइंगल जो पैरेलल लाइन के बीच में है इनकी हाइट सेम है. तो अभी इसका एरिया का फॉर्मूला क्या होगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल पी क्यू आर अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल एस क्यू टी इज बी वन अपॉन बी टू. रीजन क्या है, हाइट इज सेम. तो इसका बी क्या है, बेस क्या है क्यू आर, और इसका बेस क्या है क्यू टी. सो अंडरस्टूड द कंडीशन फॉर एरियाज ऑफ ट्राइंगल्स विच आर नॉट सिमिलर. नॉट सिमिलर का फॉर्मूला है बी वन इंटू एच वन अपॉन बी टू इंटू एच टू. अब बेस कब कॉमन होता है दैट आई हैव शोन यू, और हाइट कब सेम होता है वो भी हमने आपको बता दिया. इसके बेस पर आपको प्रैक्टिस सेट 1.1 बहुत इजी जाएगा. ओके सो लेट अस मूव टू प्रैक्टिस सेट 1.1. सी द फर्स्ट क्वेश्चन, बेस ऑफ अ ट्राइंगल ट्राइंगल मीन्स फर्स्ट ट्राइंगल इज 9, हाइट इज 5, बेस ऑफ एनदर ट्राइंगल इज 10, हाइट इज 10,
फाइंड द रेशियो ऑफ एरियाज। देखो ये क्वेश्चन जैसे आता है ना, इमीडिएटली तुम्हारे दिमाग में क्लिक होना चाहिए कि हमारे टीचर ने कहा था देखो पहले क्वेश्चन में ट्राइंगल सिमिलर है या नहीं है। ओके, ये कंडीशन आपके दिमाग में आनी ही चाहिए। अब देखो यहाँ पे तो ऐसा कुछ सिमिलर नहीं है, तो इमीडिएटली हमको फॉर्मूला कौन सा याद आता है, बी वन इंटू एच वन अपॉन बी टू इंटू एच टू। तो पहले आप गिवन लिखोगे, सो लेट ए वन, या फिर आप सॉल्यूशन डायरेक्टली लिख सकते हो, लेट ए वन एंड ए टू, यहाँ पे फिगर नहीं है ना तो आपको लेट करना पड़ेगा, ए वन एंड ए टू बी द एरियाज ऑफ टू गिवन ट्राइंगल्स। ये ट्राइंगल टीचर शॉर्ट में लिखते, आप नहीं लिखोगे। फिर बी वन एंड लेट बी वन एंड बी टू बी द बेसिस ऑफ टू ट्राइंगल्स एंड एच वन एंड एच टू बी हाइट। ये आपको लिखना है क्योंकि यहाँ पे कुछ गिव दिया हुआ नहीं है, ना नाम है ना ट्राइंगल का नाम है, कुछ भी नहीं है, तो इसीलिए आपको हर इसमें लेट करना पड़ेगा, हाइट्स ऑफ टू गिवन ट्राइंगल्स। फिर अकॉर्डिंग टू द गिवन कंडीशन आपका फॉर्मूला क्या होगा, ए वन अपॉन ए टू इज बी वन इंटू एच वन अपॉन बी टू इंटू एच टू। रीजन लिखोगे, रेशियो ऑफ एरियाज ऑफ टू ट्राइंगल इज इक्वल टू रेशियो ऑफ प्रोडक्ट ऑफ, प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लाई ऑफ करस्पॉन्डिंग बेस एंड हाइट। ओके, दिस वे यू विल राइट। नाउ वी विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू, इज इक्वल टू बी वन इज हाउ मच, 9। आप यहाँ पे बी वन, तो आप इमीडिएटली बी वन 9 और बी टू, बी टू हाउ मच, बी टू इज हाउ मच 10, ये आप लिख सकते हो। और यहाँ पर h1 वन इज 5 एंड h2 टू इज 10। ओके, सो 9 इंटू एच वन इज हाउ मच 5 अपॉन 10 इंटू 10। ओके, आई एम सॉरी स्टूडेंट, यहाँ पर हाइट 6 है, आपके क्वेश्चन में हाइट 6 है, सो हियर एच टू विल बी 6। नाउ वी विल कैंसल, 5 वन्स आर 5 टूज आर, ओके, देन 3s आर 2s आर, सो इट विल बी 3 अपॉन 4, देयरफॉर ए वन अपॉन ए टू इज 3 अपॉन 4। सो दिस वे यू विल सॉल्व the first sum of practice set 1.1. Now let us move to the next. See here second sum. See this figure, I have already explained it to you. क्या क्लिक होता है ये फिगर देखकर आपको, इसका बेस सेम है और रेशियो ऑफ एरिया पूछा है ना, तो पहले आप देखोगे कहीं सिमिलर तो नहीं है ना ट्राइंगल, वरना हमारा फॉर्मूला उसके बेस पर होगा। अब गिवन में आप जो दिया हुआ है पहले वो लिखोगे, बी सी इज 4, ए डी इज 8। टू फाइंड आप बहुत सिस्टमेटिकली जाओगे, अगर 1 मार्क का क्वेश्चन है तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला यूज कर सकते हो, लेकिन 2 मार्क का क्वेश्चन है तो आपको ये स्टेप लिखना पड़ेगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी सी अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल ए डी बी। ओके, सॉल्यूशन फॉर्मूला लिखोगे आप डायरेक्टली, एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी सी अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल ए डी बी, आप डायरेक्टली लिखोगे एच वन अपॉन एच टू दैट इज बी सी अपॉन ए डी, और रीजन लिखोगे बेस इज कॉमन, सब्स्टिट्यूट द वैल्यू, 4 अपॉन 8 इज 1 अपॉन 2, देयरफॉर एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी सी अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल ए डी बी इज इक्वल टू 1 अपॉन 2। इस तरीके से आप सॉल्व कर, ओके, लेट अस मूव टू द थर्ड सम। थर्ड सम देखो, आर दिस फिगर इज गिवन,
नाउ दिस सम इज लिटिल बिट डिफरेंट. आप पहले इसमें गिवन लिखो, आर क्यू इज 6, पी एस इज 6, पी आर इज 12. दे आर आस्किंग यू टू फाइंड क्यू टी. ओके, तो आपको ये सम दो टाइप से आप सॉल्व कर सकते हो. सॉल्यूशन में आपको दो टाइप का बताऊंगी. पहला तो आप ये ट्राइंगल पे कॉन्सेंट्रेट करो. मैं आपको वर्ड यूज करूंगी ऑब्ट्यूज, पी क्यू आर, एरिया ऑफ ट्राइंगल पी क्यू आर. और पी क्यू आर का एरिया फाइंड आउट करेंगे हाफ इंटू बेस इंटू हाइट, हाफ इंटू बेस इंटू हाइट. अब यहां पर होगा हाफ इंटू पी क्यू आर का बेस है क्यू आर, और हाइट ऑब्ट्यूज एंगल में हमेशा बाहर की साइड आती है, वो जो परपेंडिकुलर लाइन है पी एस. सो सब्स्टिट्यूट हाफ इंटू क्यू आर इज 6 और पी एस इज ऑल्सो 6. 3 6 18 स्क्वायर सेंटीमीटर, क्योंकि ये एरिया है. ओके, अब अगर आप फिर से एरिया ऑफ ट्राइंगल पी क्यू आर लो, लेकिन यहां पर लो, मैं यहां पे लिखती हूँ ऑब्ट्यूज और यहां पे लिखती हूँ एक्यूट, तो आपको याद रहेगा. देखो ये ऑब्ट्यूज है ना, अगर हम ऐसा देखेंगे तो ये ऑब्ट्यूज है. अगर आप इस तरह देखोगे, ये इस तरह देखो, ये ऐसा, तो ये एक्यूट है, जिसका ये हाइट है, दैट इज क्यूटी इज द हाइट एंड पी आर इज द बेस. क्यूटी इज द हाइट एंड पी आर इज द बेस. सो हाफ इंटू क्यूटी इंटू पी आर इज, हमको एरिया तो मिल गई इसकी 18, हाफ इन, सो हियर इट इज हाफ इंटू क्यूटी इंटू 12, पी आर इज 12. सो 2 6 6, 18 अपॉन 6 इज क्यूटी, 6 3 जा, सो क्यूटी इज 3. ये एक मेथड है जिसमें आप एरिया को सेपरेटली आप फाइंड आउट करके आप क्यूटी फाइंड आउट कर सकते हो. सेकेंड मेथड है आप रेशियो करके कर सकते हो. आई विल शो यू नाउ. सी हियर, इफ यू से रेशियो ऑफ ऑब्ट्यूज पी क्यू आर अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल एक्यूट पी क्यू आर इज इक्वल टू बेस, ऑब्ट्यूज का बेस क्या है क्यू आर इंटू पी एस अपॉन क्यू टी इंटू पी आर. ओके, अब ये तो कैंसिल होगा बिकॉज दे बोथ आर सेम, दोनों की एरिया तो सेम होगी ना ट्राइंगल की, चाहे वो ऑब्ट्यूज हो चाहे वो एक्यूट हो, एरिया तो सेम होगी, तो ये कैंसिल होगा. अब क्यू टी इंटू पी आर इज क्यू आर इंटू पी एस. सब्स्टिट्यूट, वी डोंट नो क्यू टी एंड पी आर इज हाउ मच 12, क्यू आर इज हाउ मच 6, पी एस इज हाउ मच 6. ओके, सो क्यू टी इज 6 इंटू 6 अपॉन 12, 6 1 2 2 3, आंसर इज 3. सो दिस इज द सेकेंड मेथड फॉर क्वेश्चन नंबर 3. ओके, सो नाउ लेट अस मूव टू द सेकेंड पार्ट, थर्ड क्वेश्चन, सॉरी. नाउ सी योर फोर्थ क्वेश्चन. एडी पैरेलल टू बीसी गिवन. पैरेलल बोले तो दिमाग में इमीडिएटली क्लिक क्या होता है कि हाइट सेम है. ओके, और टू फाइंड क्या करना है बेटा, टू फाइंड करना है एरिया, रेशियो ऑफ एरियाज ऑफ द टू ट्राइंगल्स. सॉल्यूशन, सो एरिया, पहले तो हमें पता करना है ये दोनों सिमिलर है या नहीं. ओके, सिमिलर तो है नहीं. सो ए बी सी अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल बी सी डी इज बी वन इंटू एच वन अपॉन बी टू इंटू एच टू. बट यहां पर रीजन लिखोगे आप,
height is same because two triangles, नहीं आप टू ट्राइंगल्स मत लिखो, बस इतना ही लिखो एडी पैरेलल टू बीसी, हाइट इज सेम एडी पैरेलल टू बीसी, बस इतना ही काफी। तो आपका फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, बी वन अपॉन बी टू हो जाएगा, और बी वन क्या है, ए बी सी का बी बेस इज बीसी और बी सी डी का बेस इज अगेन बीसी, ए बी सी और बी सी डी का बेस है बीसी, दोनों का बेस भी सेम है, देखो बेस भी सेम है तो कैंसल हो जाएगा, बेस भी सेम है सो आप डायरेक्टली लिखोगे देयरफॉर एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी सी अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल बी सी डी इज इक्वल टू वन, और एल्स यू कैन शो द रेशियो वन अपॉन वन। ओके नाउ सी द नेक्स्ट, इट्स वेरी इजी अगर हम सिस्टमैटिकली करें तो। अब पी क्यू बी और पी बी सी, इसमें कुछ तो कॉमन है, सो कॉमन वर्टेक्स पी, आप लिखोगे यहां पे वर्टेक्स कॉमन है पी, तो इमीडिएटली क्या क्लिक होता है, हाइट इज सेम, सो द फॉर्मूला इज बी वन अपॉन बी टू, रीजन लिखोगे आप कॉमन वर्टेक्स पी, देयरफॉर हाइट इज सेम, ये रीजन आप ये जितने भी ट्राइंगल है सबके लिए यही रीजन लिखोगे, कॉमन वर्टेक्स हाइट इज सेम। ओके सो बी वन यहाँ पे बेस क्या है पी क्यू बी का, बी क्यू बेस नीचे वाला होता है बेटा, पी बी सी का पी बी सी, ये देखो ये बी सी, दिस इज द आंसर। अब पी बी सी और ए बी सी देखेंगे हम। ओके पी बी सी ये देखो यहां पर है, मैं आपको सेपरेटली ड्रॉ करती हूँ, पी बी सी और ए बी सी, इसमें कुछ तो कॉमन है, वर्टेक्स कॉमन नहीं है, बेस कॉमन है। ओके तो यहां पे आप लिखोगे बेसिस कॉमन, तो आपका फॉर्मूला हो जाएगा एच वन अपॉन एच टू, तो दोनों केस में जो परपेंडिकुलर लाइन है वही उनका हाइट है, सो पी क्यू अपॉन एडी, दिस इज द आंसर। नेक्स्ट इज एबीसी और एडीसी, एबीसी और एडीसी में ए इज द कॉमन वर्टेक्स, सो कॉमन वर्टेक्स क्या है ए, तो हाइट इज सेम, तो फॉर्मूला आएगा बी वन अपॉन बी टू, तो बेस क्या है एबीसी का बीसी और एडीसी का डीसी। नेक्स्ट एडीसी और पीक्यूसी, देखो पीक्यूसी और एडीसी दोनों में ना बेस कॉमन है ना हाइट कॉमन है, तो फॉर्मूला आएगा बी वन इंटू एच वन अपॉन बी टू इंटू एच टू, तो एडीसी का बेस है डीसी और हाइट है एडी, और पीक्यूसी का बेस है क्यूसी और हाइट है पी। सो फिनिश प्रैक्टिस सेट 1.1, वेरी इंटरेस्टिंग, अगर आपको बेसिक आएगा तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हो सिमिलैरिटी। ओके सो इन टुडेज वीडियो वी विल कंक्लूड हियर, नेक्स्ट वीडियो आई विल कंटिन्यू विथ बीपीटी दैट इज बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। Till then, bye, take care.